ओके गाइस, हेलो गुड मॉर्निंग। आज हमारा प्लान है दूध सागर जाने का, जो यहाँ से कुछ 85 किलोमीटर जितना कुछ है। और पूरा दिन आज वहीं पे निकालने का सोचा है, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसा सिस्टम है कि आप आधे रास्ते तक बाइक लेके जा सकते हो। बाद में वहाँ से जंगल सफारी में आपको उन लोगों की जीप में या वैन में कुछ बैठना पड़ता है, फिर वहाँ से जाना पड़ता है, फिर वहाँ से फिर आना पड़ता है, फिर वहाँ से बाइक से यहाँ पे रूम पे आएंगे। तो आज पूरा दिन वहाँ ही निकल जाएगा, फिर भी देखते हैं क्या होता है। चलिए। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसका नाम है भगवान महावीर। ये टोटल एरिया है 240 स्क्वायर किलोमीटर। यहाँ पे लेपर्ड्स, डियर्स, बाइसन, वाइल्ड बो है, लेकिन बाई चांस बाय लक से दिखाई पड़ा तो, क्योंकि गाड़ी के साउंड से वह नज़दीक नहीं आती। हाँ, वहाँ से बुझानी 40 मिनट का रास्ता है।
Hi friends, we are at here's Dudhsagar Falls, and now 5 minutes walking from here place, and we reach Dudhsagar. बोलो जयदेव भाई, क्या बोल रहे हो? ये अभी पूरा दूधसागर का फॉरेस्ट एरिया है और ये इंडियन फॉरेस्ट में आता है। यहाँ पे आपको चल के 5 मिनट तक के चल के दूधसागर तक जाना पड़ेगा और आपको मतलब नेचुरल एनवायरनमेंट ऑफ गॉड मालूम चलेगा। तो आप गोवा कभी भी आओ, दूधसागर देखे बिना अगर आप गए तो आपने लाइफ में सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। तो when you went to Goa, please visit Dudhsagar. Bye. Hey friends, please notice when you come Dudhsagar, it's time only 45 minutes for traveling one way and other way of 45 minutes. So you have total 1.5 hours for traveling and 1.5 hours for stay Dudhsagar. So you have only 1.5 hours for stay Dudhsagar. So keep mind, and after 4:30 PM it's over to visit. Bye. देखो क्या नज़ारा है यार। ये है अपना दूधसागर वाटरफॉल्स जो चेन्नई एक्सप्रेस मूवी में रोहित शेट्टी ने शूट किया था। और अभी हम लोग आपको दिखा रहे हैं DSLR में ये जो ब्रिज है उसके ऊपर ट्रेन आई थी और ये वाटरफॉल है। अभी मतलब रेनी सीजन में आप देखोगे तो बाय गॉड ऐसा नज़ारा आपको स्विट्ज़रलैंड में भी देखने को नहीं मिलेगा। करेक्ट बोले। ना पानी में नहीं। Hi friends, this is a scene when train come from Dudhsagar. So please see this video. Hi friends, see back of my side, train coming from Dudhsagar Dam. Look, Indian Railway come back from our side. Good experience.
watching our channel. Goodbye, safe journey, bye.